तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में एक मंदिर पर बुलडोजर एक्शन को लेकर भारी हंगामा मचा हुआ है। बंजारा हिल्स इलाके में प्रशासन द्वारा कथित तौर पर 100 साल से भी ज्यादा पुराने ग्राम देवता मंदिर को तोड़े जाने के विरोध में प्रदर्शन कर रही बीजेपी नेता माधवी लता को पुलिस ने हिरासत में ले लिया। बीजेपी और हिंदू संगठनों ने कांग्रेस की रेवंत रेड्डी सरकार पर मंदिर तोड़ने का गंभीर आरोप लगाया है। मामला है गुरुवार का, जब प्रशासन ने बंजारा हिल्स में सरकारी जमीन पर बने मंदिर को रातों रात अंधेरे में ढा दिया। बीजेपी का दावा है कि यह मंदिर 100 साल पुराना था और स्थानीय लोगों की आस्था का केंद्र था। वहीं बता दें कि हिंदुओं की आस्था को इस मंदिर के तोड़े जाने से काफी ज्यादा ठेस पहुंची है।